Hey guys, welcome back to my channel. This is Dipen from Pune, and at my backdrop you can see the TSO Dominar, and it now has the saddlebags from Invictus. So in a time I'll show you what the new 2021 saddlebags look like and what all stuff is there inside, kaise bane hai compartments kaise wagera wagera wagera. So Saurabh from Invictus was just here sometime back and he installed everything and he is gone. So this bike is going to be taken out by Deepak Gupta and he's going to be doing some 4,000 to 5,000 kilometers, Gujarat, Rajasthan and then Delhi tak jayenge wapas. And so uske liye saddlebags aaye hain abhi. Uske liye saddlebags installation hua hai. To bike pe thoda aur kaam bacha hai abhi. We have to paint the crash guards and all. Wo ab tak time mujhe mila nahi hai. To these will be taken off after some time. To isko main ghar leke jaake aapko upar aur detail mein iske specification bhi bataunga. I need to check their website for the detailed specifications. वो मैंने frankly अब तक देखे नहीं है, but वो बता दूंगा. So these are the 2021 model. ये पुराने वाले से दिखने को almost similar हैं in looks and all, but these now have got a much better material. They cost a bit more. जो previously थे उसका cost कुछ था 4,400 के आसपास कुछ था, but this cost is now 5,000 plus. So इसका cost and purchase link and all I leave it in the video description. वो आप जरूर देख लीजिएगा. And questions आपको हो अगर इसके बारे में कुछ भी तो leave it in the video description and I'll get back to you. अगर मुझे पता नहीं है तो I'll get in touch with Saurabh and get the answers for you. Okay? So check करते हैं. Top side पे आपको दो compartments मिल जाते हैं, दोनों में same है. Okay? एक side पे plus इसलिए लिखा हुआ है because you can mark this as your first aid kit. So अगर कुछ होता है and even people come to know that there's first aid kit inside it. So ये kit जो है ये स्टैंडर्ड आता है, ये फ्री आता है इस सैडल बैग्स के साथ. ओके, इन्विक्टस ये पूरा फ्री प्रोवाइड करता है. ओके, एंड ये कंपार्टमेंट दोनों पे, दोनों साइड पे सेम है ऑन दी बाइक. द जिप्स आर सो नाइस, दे इजी टू ऑपरेट सिंगल हैंडेडली. ये सेकंड कंपार्टमेंट है. ओके, सो ये हो गया बाहर का फर्स्ट कंपार्टमेंट. देन यू गट पेट्रोल कैंस, जो जेरी कैंस आते हैं 5 लीटर्स वाले, that you can put in this these compartments. So let me show you how these compartments look. Okay, yahan pe aap aapka jerry can dal sakte hain dono bhi side pe. So 5 liters each on both the side. If you don't want to use it for jerry cans, you can use it for any other stuff you want. Okay, but size inka aise banaya hua hai ki aapka jerry can pure ke pure andar baith jaye. Okay, total capacity wagera iska jo hai wo main aapko detail mein baad mein batata hu. I don't have it handy right now. सौरभ जब भी इंस्टॉल करके गए एंड आई थॉट बिफोर रिमूविंग इट फ्रॉम दी बाइक आई शुड टेक अ वीडियो. सो यहाँ पे फ्रंट कंपार्टमेंट इज फॉर ऑयल एंड अपार्ट फ्रॉम दैट यू कैन कीप ऑयल कैन्स ओवर हियर, यू नो, चेन लूप्स एंड ऑल. दोनों साइड पे सेम है अगेन कंपार्टमेंट्स. ओके, यू कैन कीप ऑल द स्टफ हियर. एंड उसके अलावा यू गेट दिस रेन कवर्स अलॉन्ग विद इट. सो अगेन द रेन कवर्स आर फ्री, दे आर नॉट चार्जेबल, एक्स्ट्रा नहीं है या फिर ऑप्शनल में नहीं है, स्टैंडर्ड है एंड फ्री है. एंड आपको ये यू कैन कीप देम हियर व्हेन नॉट बीइंग यूज्ड या फिर आप उसको लगा भी सकते हो. नाउ अगेन लग गया, देखो सिंगल हैंडेडली. सो मोस्ट प्रोबेबली यू कैन हैंडल इट सिंगल हैंडेडली. तो ये हो गए बाहर के 3 कंपार्टमेंट्स. नाउ दिस न्यू कंपार्टमेंट विच आई रिकॉल वॉज नॉट देयर इन द प्रीवियस वन विच इज दिस वन. सो पहले इसकी बात करते हैं. तो ये जो स्ट्रिप है, यू कैन नेम योर डिटेल्स ओवर हियर. ये निकलने वाला है, सो यू कैन गेट इट प्रिंटेड एंड देन इसके ऊपर आपका नाम डिटेल्स वगैरह प्रिंट कर सकते हैं एंड देन यू कैन स्टिक इट बैक टू दिस. ओके, नाउ द मेन पार्ट विच आई लव द मोस्ट इज दिस कंपार्टमेंट. ओके, फॉर मी दिस इज वेरी स्पेशल बिकॉज आई यूजली कैरी टूल्स ऑन दी राइड्स एंड इन्विक्टस हैज मेड दिस स्मॉल कंपार्टमेंट्स विद यू नो बंजी टाइप स्टफ. इधर ये इलास्टिक दिया हुआ है सो दैट यू कैन इट कैन होल्ड योर ऑल योर टूल्स. कुछ लंबे वाले हैं, छोटे वाले हैं, डबल टेबल करके यू कैन पुट देम इनसाइड. सो दिस इज द बेस्ट पार्ट. यू कैन कीप योर बाइक पेपर्स ओवर हियर या फिर और कुछ टूल्स डालने हैं पे ये डाल सकते हैं. सो दिस इज वन रियली नाइस टच टू दी बैग्स. नाउ कमिंग टू द मेन पार्ट, इफ यू सी इट इज हॉलो, अभी अंदर कुछ सामान नहीं है लेकिन बैग्स फिर भी दे आर यू नो नॉर्मल सैडल बैग्स की जैसे हैं. अंदर चिपक नहीं गए हैं या फिर यू नो दे नॉट क्रैम्ड और समथिंग, दे स्टिल स्टिल पूरा का पूरा अपराइट है पोजिशन. यू कैन सी लाइक अ पैनियर, लाइक अ हार्ड पैनियर.
दबे हुए नहीं अंदर. सो इन केस यू प्लान टू हैव सम स्टफ इनसाइड विच रिक्वायर्स वेरी गुड प्रोटेक्शन, सो दीज बैग्स विल बी द बेस्ट फॉर इट. ओके, काफी अंदर जगह अच्छी है. लास्ट आई रिमेम्बर वर 50 लीटर्स ऑन बोथ द साइड्स. तो ये मैं एक्चुअली चेक कर लूंगा उनके वेबसाइट पे एंड देन आपको बताता हूँ. ओके, सो देव यूज सम नाइस रियली हार्ड मटेरियल. अभी सौरभ ने इंस्टॉल किया है इसमें, ई पुट इट इनसाइड द जिपर ओवर हियर. सो जस्ट इन केस योर बैग गेट्स डर्टी या फिर अंदर कुछ स्पिल हो जाता है तो यू कैन रिमूव दिस एंड क्लीन इट एंड पुट इट बैक. लेट मी टर्न ऑन द लाइट फॉर यू, अभी आपको डिटेल में थोड़ा दिख जाएगा. ओके, सो दिस इज द हार्ड मटेरियल दैट इज गोइंग टू प्रोटेक्ट द स्टफ इनसाइड. एंड ये चारों तरफ है. ओके, वन सॉरी ऑल फाइव साइड्स, वन इनफैक्ट सिक्स साइड्स, वन टू थ्री. ओके, आगे पीछे दोनों साइड्स में बॉटम एंड इवन दिस हैज अ हार्ड मटेरियल. इवन दिस इज रियली हार्ड. स्टार्टिंग में थोड़ा स्टिफ रहेगा, ये बेंड नहीं होगा, बट लेटर ऑन इट विल बेंड आउट. सो व्हेन द बैग्स आर नॉट बीइंग यूज्ड आप ऐसे कवर कर सकते हैं. और पानी इजीली अंदर घुसेगा नहीं बिकॉज दिस इज कॉल्ड अ नाइस कवर. ये आप पूरा ऐसे वेलक्रो कर सकते हैं एंड देन दिस विल गेट टाइड अप एंड देन योर कवर विल कम फ्रॉम टॉप. सो योर लगेज इज गोइंग टू स्टे रियली प्रोटेक्टेड इवन इफ द बैग फॉल्स ऑफ अ समथिंग. ओके, सेम इसी साइड पे कुछ ज्यादा फर्क नहीं है. यू गॉट ऑल द सेम स्टफ हियर अगेन. सिंस द वीडियो इज बीइंग मेड एवरीथिंग इज सेम हियर टू. ओके, नो डिफरेंस. नाउ कमिंग टू द मेन पार्ट 2021 में मेन डिफरेंस क्या है. दे नाउ हैव रियली स्ट्रांग एज प्रोटेक्टर्स. दे क्लोज टू आई थिंक व्हाट ही सेड वाज 50 mm थिक इन द सेंस जो पूरा डायमीटर है उसका. सो दीज आर गोइंग टू प्रोटेक्ट योर स्टफ इनसाइड और द बैग इटसेल्फ इज गोइंग टू गेट प्रोटेक्टेड वे बेटर देन द प्रीवियस वर्जन. जो प्रीवियस उनका वर्जन था उससे बहुत ज्यादा प्रोटेक्शन अच्छा वाला मिलने वाला है. अगेन इट इज गॉट नाइस स्टफ ओवर हियर, स्टिफ स्टफ जो कि यू नो नेट नहीं है पूरा एंड इट विल होल्ड दी हैवी स्टफ. लाइक यू नो अगर 5 लीटर का अंदर स्टफ हो जाता है, फॉर एग्जाम्पल 5 लीटर का कैन अगर डालते हो तो तकरीबन 5 किलो के आसपास हो जाएगा. इट विल होल्ड इट रियली वेल. अगेन दीज आर प्रोटेक्टर्स फ्रॉम इनसाइड. सो जस्ट इन केस आपका अगर ये रहता है ऐसा लाइक फॉर हिमालयन बाइक्स एंड ऑल, अगर वो स्टफ आ जाता है वेयर नो एग्जॉस्ट इज गेट टचिंग एंड ऑल. सो दिस इज रियली नाइस स्टफ. इट विल प्रोटेक्ट एवरीथिंग. पूरा रफ एंड टफ है नीचे से भी. ओके, इट्स नॉट गोइंग टू गेट स्पॉइल्ड. बोथ द साइड्स इज द सेम आइडेंटिकल. ओके, एंड इसका इंस्टॉलेशन कैसे करना है, स्ट्रैपिंग कैसे करना है, बहुत सारे स्ट्रैप्स दिए हुए हैं. सो द फर्स्ट 3 स्ट्रैप्स हैव गॉन डाउन हियर विच विल होल्ड द सैडल बैग्स रियली स्ट्रांग अंडर द सीट. ओके, काफी मोटे मोटे स्ट्रैप्स दिए हैं एंड दे गॉट ऑल वेलक्रो अराउंड. सो दिस विल मेक श्योर दैट योर बैग इज नॉट गोइंग टू फॉल एट ऑल और इट इज नॉट गोइंग टू मूव मच. अब इतना ही काफी नहीं है, बैक साइड पे 2 स्ट्रैप्स दिए हुए हैं. ओके, देयर इज 1 स्ट्रैप रनिंग ओवर हियर नीचे, यहां से आया है इज गोइंग हियर. ये सौरभ ने अभी खुद ने टाई करके गए हैं. सो ऑफकोर्स ये निकालने के टाइम पे यू कैन रिमूव, बट दिस आई वॉन्ट टू शो यू द लेंथ ऑफ द स्ट्रैप. दैट्स वाई मैं निकाल रहा हूं सो दैट यू कम टू नो हाउ बिग दीज स्ट्रैप्स आर. लेट मी रिमूव इट एंड ओके निकल रहा है. चलो ओके, दे आर रियली लॉन्ग. सो इफ योर बाइक इज मच वाइडर लाइक यू हैव अ 600i या फिर सम कोई बड़ा टूरिंग बाइक है तो उसमें भी ये बैठ जाएंगे. अभी डोमिनार इज लाइक दिस इज दिस मस्ट बी लाइक आई थिंक 16 inches और समथिंग, बट इफ इट इज मोर देन दैट वो भी ये स्ट्रैप्स काम आ जाएंगे. दे आर दैट लॉन्ग. सिमिलरली एक और स्ट्रैप ऊपर भी है सो यू गेट डबल प्रोटेक्शन. सो ये बैग स्वे नहीं होगा लेफ्ट एंड राइट में. अगर आपको सैडल बैग्स है यू कैन राउट देम फ्रॉम इनसाइड द सैडल बैग्स. योर एक टर्न मार के यहाँ पे, एक टर्न यहाँ पे मार के एंड देन यू कैन कनेक्ट इट. सेम वे यू कैन डू इट टू दिस वन ऑल्सो. एक टर्न यहाँ पे मार के, एक टर्न यहाँ पे मार के देन यू कैन इंस्टॉल इट. ओके, अब ये हो गए पीछे के स्ट्रैप्स. फ्रंट साइड पे भी इट्स गॉट अ वेरी वेरी बिग स्ट्रैप. ये पूरा टाई किया हुआ है. लेट मी रिमूव वन एंड शो इट टू यू हाउ बिग द स्ट्रैप इज. सो दिस स्ट्रैप इज सो बिग, इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम हियर इनसाइड. ओके, यहां से शुरू हो रहा है, यहां पे अंदर लेके गए, देन अगेन यहां पे बाहर लेके गए. ओके, एंड देन यू हैव टाइड इट इनसाइड दिस सॉकेट. सो ये इतना बड़ा है. सो अगेन इन योर बाइक टू, इफ यू डोंट हैव अ सैडल बैग और समथिंग, और आपको ऊपर के हाइट से नीचे तक उसको फुटरेस्ट में वगैरह बांधना है तो यू कैन स्टिल डू इट. साइड स्ट्रैप इज दिस लॉन्ग, इट्स ऑलमोस्ट आई वुड से इट इज 2 feet. ओके, यहां से ऐसे निकल रहा है. सो आपको अगर पीछे
इस साइड पे बांधना नहीं है. ओके, यू आइडियली यू शुड सो दैट इट गेट्स प्रोटेक्टेड एंड इट गेट्स पुल्ड फ्रॉम हियर, ताकि राइड पे यू नो ऐसे स्वे ना होते बैठे. सो इसको जरूर यहां से बांधिएगा एंड देन यहां से स्ट्राइप निकालने के बाद इट यू कैन श्योरली नो टाई इट अप लाइक दिस फ्रॉम योर फुटरेस्ट के पार्ट से. नाउ ये डोमिनार है तो इसलिए यहां पे ऑप्शन है, अगर कोई और बाइक होगी तो यहां पे कुछ और ऑप्शन होगा. ईच बाइक विल हैव अ डिफरेंट इंस्टॉलेशन एंड देन यू कैन पुट इट अप इन दी दिस स्ट्रैप. यहां पे जो लॉक है, यहां पे जो बकल है, उसमें आप डाल सकते हो. सो दिस इज द एक्चुअल साइज ऑफ द रेन कवर. इतना बड़ा रेन कवर है ये. ओके, इट कवर्स द होल सैडल बैग्स प्लस दिस लॉट ऑफ एक्स्ट्रा स्पेस लेफ्ट यू नो. सो सपोज आपने कुछ ऊपर के स्ट्रैप्स पे कुछ टाई किया है, लाइक यू नो यू कैन यूज दीज स्ट्रैप्स टू टाई समथिंग लाइक यू नो योर टेंट और समथिंग. तो ऑफकोर्स टेंट तो बहुत लंबा रहेगा, बट अगर आप कुछ छोटी चीजें टाई करते हैं एंड यू वॉन्ट टू कवर दैट इन द रेन कवर, तो वो भी हो जाएगा. इतना एक्स्ट्रा जगह है यहाँ पे एंड सेम विल हैपन ऑन बोथ द साइड्स. वन बिग एडवांटेज ऑफ दीज टाइप ऑफ स्ट्रैप्स इज दैट आपके पिलियन को बिल्कुल तकलीफ नहीं होगी. नॉर्मली क्या होता है, यू हैव टू पास इट फ्रॉम हियर एंड ऑल एंड सीट के नीचे से नहीं जाते वगैरह वगैरह एंड देन योर पिलन इज यू नो पिस्ड ऑफ बिकॉज इरिटेशन होता है यहाँ पे बिकॉज ऑफ दी स्ट्रैप्स. बट दी स्ट्रैप्स इन स्पाइट ऑफ बींग सो बिग दे पास ऑन फ्रॉम दी इवन फ्रॉम द डोमिनार सीट. सबको पता है, जिसके पास डोमिनार है उनको पता है कि यहाँ पे बहुत टाइट स्पेस है, बट इसमें से भी चले गया है एंड इवन द सीट इज लॉक्ड विदाउट एनी इश्यू. ओके, चारों साइड से सीट लॉक हो चुका है. पीछे से भी आपको दिखा देता हूँ, देयर इज नो गैप. नीचे से दिखा देता हूँ, कुछ गैप नहीं है. सो दिस वेल यू नो इतने अच्छे से ये बैठा है. So this is one big advantage, you know, those who want a good saddlebag which does not irritate your pillion. So ये बहुत अच्छी चीज बन गई है इसमें. तो काफी लंबा हो गया वीडियो. अब इसके स्पेसिफिकेशन में मैं शायद ना जाऊं, जो मैंने बोला था आई विल रिमूव इट एंड लेट यू नो द स्पेसिफिकेशन एंड ऑल. वॉट आई विल डू इज इनके वेबसाइट से मैं स्पेसिफिकेशन निकालूंगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा. और सौरभ से भी कुछ अगर मेरे पॉइंट्स मिस हो गए हों तो उससे मैं पूछ के आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइप करके रख दूंगा. So you can have a look at that. Overall, I was so impressed by these saddle bags. Like upon we purchase you know these hard panniers and all, just which cost minimum like 15-16,000 minimum jaate hain cost. Uske badle this 5,500 is way cheaper, way lesser. They're quite strong. Rain cover wagera sab saath mein aata hai. So that is the reason why I thought I should make a quick video of these and put it on my channel. Kisi na kisi ko to kaam aa jayega. सो वही बोलते, इफ यू फील किसी को ये अच्छे लगे यू नो, इफ यू फाइंड दीज वेरी यूजफुल, डू हिट द लाइक बटन. जो भी मैंने एक्सप्लेन किया उसमें कुछ भी आपको पसंद आ गया हो, सो डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन एंड ऑल्सो शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स यू नो हु वुड बी टूरिंग एंड ऑल हु वुड रिक्वायर दिस रिव्यू. सो प्लीज उनसे भी जरूर शेयर कीजिएगा. और आपका अगर कुछ फीडबैक हो तो प्लीज मेंशन इट इन द कमेंट्स एंड आई ट्राई टू आंसर दोस एट द अर्लीएस्ट. Thank you.